तो गाइस फाइनली आ चुके हम लोग भट्टा। तो देखो ये बीमा का यहाँ पे कोयला वगैरह पुलिस का पकड़ा हुआ है, थानों में जगह नहीं इसलिए यहाँ। तो हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। कैसे उम्मीद करता हूँ कि मस्त। तो दोस्तों आप लोगों ने उस ब्लॉग में देखे होंगे कि हम लोग पहाड़ वार जंगल में घूरे हैं और फिर हम लोग आ गए इधर। एक चिमनी भट्टा पुराना है, करीब 15-20 साल से बंद है, तो इस अंदर में ढुकेंगे, देखेंगे क्या है नहीं है। और फिलहाल में ये देखो इधर पानी है, भैंस वगैरह नहाते हैं। ये देख लो, ये पहाड़ का ही पानी है, देख लो। और उधर भी है, और ये रहा चिमनी भट्टा। और यहाँ पे कुछ दोस्त हैं जो कि यहीं का है, तो बन गया है। तो चलो चलते हैं, चलो रे उल्लू। तो जा रहे गाइस, कौन सा बैगन, यही बाबूराव का स्टाइल है, तू ले तो घुसा गया है। ये देखो पूरा जंगल हो गया है कार इधर। लो अरे रुको, पहले हमको दिखा नहीं दो लाइट बार। ये लाइट देखो यार कैसा है पूरा, यहाँ से वहाँ तक जो आपको हटो हटो वाइट तक दिख रहा है ना, काफी दूर तक है भट्टा चिमनी। तो दीजिए मुझे कैमरा में। तो गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं अंदर चिमनी भट्टा के। तो चलिए, अरे हटो यार। तो एक अंदर चल गया गाइस, अभी घुस रहे हैं अंदर। तो चलिए चलते हैं। तो गाइस हम लोग जा रहे हैं अंदर, तो चलो चलते हैं। यहाँ से हम अंदर तो यहाँ से गाइस हम स्टार्ट कर दिए हैं, तो चलिए चलते हैं। और ये देखो भाई, अरे भाई यहाँ पे कुछ है, ये देखो भाई साहब, चलो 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 आओ। और पूरा अंधेरा है भाई, ये करे 15-20 साल से बंद हो गया। ये देखो भाई ढाल गिर गिर के ये सब क्या हो गया। इधर देखो, इधर देखो, इधर आओ, फिर इधर देखो कितना अंधेरा है। लो आजा भाई साहब, भाई साहब काफी। अरे भाई साहब गाइस इधर तो पूरा अंधेरा है यार, दिमाग खराब हो रहा है भाई साहब। ये देखो तो गाइस फाइनली आ चुके हम लोग भट्टा के अंदर। और ये देखो ये बीमा का यहाँ पे कोयला वगैरह देता है, इसके बाद आग लगाता है, फिर पकता है। और देखो तो बंद हो गया, इसके अंदर मतलब गहरा रहता है, इसके अंदर और गहरा रहता है। तो भाई काफी मतलब डरावना, कुछ शीशा वगैरह भी है, देखो इसमें घुसा। देखो जय श्री राम, जय श्री राम जी, देखो आवाज गूंज रहा है, जय श्री राम, जय श्री राम। तो यहाँ पे देखो भाई साहब, और यहाँ से काफी बड़ा है यार। वहाँ से हम लोग आधा दूर आए हैं और आधा दूर रुके हुए हैं, तो काफी डर भी लग रहा है यार। फिर के आ गया है अंदर, तो काफी मजा आया, रील्स भी बना है। मुझे तो देख रहे हो हिल रहा है, छोड़ दो बाद में खाएं। तो लेटा गया है कपड़ा वगैरह, तो कोई बात नहीं, देख लो काफ़ी बड़ा और मज़ा भी आया। तो हम लोग ने एक वीडियो भी शूट किया है भूत वाला, तो काफ़ी मज़ा आएगा, तो देखना ठीक है। तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं बनाने का। तो हम लोग जा रहे हैं घर। टाइम कितना हुआ? टाइम 12:30। तो 12:30 बज गया घूमते फिरते। तो हम लोग जा रहे हैं घर। इधर आओ तो एक सेकंड, इधर आओ ना। तो ये दिखेगा इधर भी कुछ है, तालाब सूखा है का, यहाँ पे कपड़ा वगैरह खींच रही है। ओह पानी एकदम कितना मस्त है का, मस्त है इस पानी। और ये इधर है हम तेरे साथी है जानी फिर का। गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं घर, तो काफी घूम फिर लिए, तो काफी मजा आया। क्या मजा आया ना? हाँ मजा तो बहुत आया, काफी मजा आया था घूम फिर के। तो किसी दिन आएंगे और वीडियो वगैरह शूट करेंगे अच्छे से का। और धूप तो ठीक है ठाक है, गर्मी लगने लगा, जाएंगे अब तो लेट हो जाएंगे, नहा धो के फ्रेश। उसके बाद काफी मजा आया का। तो चलिए चलते हैं, लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हाँ लाइक और सब्सक्राइब कर दिया। ये लोग नया दोस्त, और अगर कुछ बोलना हो तो कमेंट कर दीजिएगा। हाँ लिख दीजिएगा कमेंट में, नाइस वेरी, जो लिखना है लिख दो का, लेकिन अच्छे से बात लिखना। और जय श्री राम लिखना मत भूलिएगा। जय श्री राम। तो चलो चलते। देखो क्या है, कितना बड़ा गड्ढा है, कुआं जैसा, इसमें गिरेगा तो बाहर भी नहीं आ पाएगा। ये देखो देखो, आपको बैक से दिखाता हूँ। ये देखो यहाँ से अगर गिर गया तो समझ लो यहाँ मर भी सकता है, जान चल जाएगा आराम से।
देखो आम का पेड़ देख गड्ढे में काफी ज्यादा गड्ढा। 3 hours later. आ चुके हैं हम लोग रोड पे, मेन रोड पे, पहाड़ से बुल के। तो देख लो ट्रक वगैरह जा रहे हैं। तो चलिए यहाँ पे दुकान में कुछ सामान ले रहे हैं। तो चलो जेसीबी नहा रही है तो हम लोग जा रहे हैं रोड पे टालते हुए। कैश लोग पकड़ा ये है भाई थाना का, जिसको भी ट्रक लेना है लेके चल जाओ। पुलिस वाला मारेगा इस पुलिस का पकड़ा हुआ है। थाना में जगह नहीं इसलिए यहाँ आके रखा है और गार्ड भी रहता है 2 यहाँ पे। बुलेट ट्रक चलाता था, अभी भैंस चलाता है खाली मंदिर उसका भोला बाबा का। ट्रक चलाते हुए नाचता था, खैनी बना रहा था तो पायरे साचो का